एक वीडियो एडिटिंग और क्रिएटिंग में आप जानते हैं साउंड इफेक्ट कितना मैटर करता है। अगर अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट यूज़ नहीं कर रहे हो तो बिना नमक की सब्जी दोस्त बिल्कुल मज़ेदार नहीं। साउंड इफेक्ट क्या है और क्यों वीडियो में बहुत ज़रूरी होता है। सो हाय एवरीवन, आज एडिटिंग कोर्स का डे 3 है जिसमें हम जानेंगे साउंड इफेक्ट क्या होता है। क्या आप भी यूट्यूब और गूगल पर साउंड इफेक्ट्स डिस्कवर कर करके थक गए और मनपसंद के साउंड इफेक्ट्स नहीं मिलते? प्रोसेस और टाइम भी ज़्यादा लगता है और साथ साथ में दिमाग भी खराब होता है। तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं, आपके एडिटिंग ऐप में ही सारे साउंड इफेक्ट्स हैं। अगर आप भी जानना चाहते हो कि आपको वो साउंड इफेक्ट कैसे मिलेंगे तो हमारी लॉन्ग वीडियो नीचे में जाकर सीन कर सकते हैं जो सिर्फ 2-3 मिनट का है। एक बार जान लेने के बाद आपको साउंड इफेक्ट की कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लिंक नीचे बायो में है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर दो यार ध्यान से।